जय जगन्नाथ स्वागत करुच्ची ट्रू एंड रियल यूट्यूब चैनल को जोठी की आपण माने केवल सप्त आउ बड़ लेटेस्ट अपडेट पाई परिबे। आउ आजिर सबुठारु बड़ लेटेस्ट अपडेट है एबे जहाँ किसी लेटेस्ट अपडेट आसूची आम आईएमडी बा भारतीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ कि डिले जो होता लघुचाप सृष्टि होगापाई उत्तर अंडमान सागर में ताहा आसंता किछि घंटा मध्य सृष्टि होबार संभावना अच्छी आउ यह अधिक घनीभूत हम एक वेलमार्क लो प्रेसर बा एक स्पष्ट दृश्य लघुचाप परिणत हम पूर्व यह आईएमडी अलरेडी कही सारी ता छड़ा सबुठारु बड़ लेटेस्ट अपडेट कि दक्षिण चीन सागर सृष्टि होइथिबा साइक्लोन लायन रक जार अवशिष्टांश मध्य आज भितर आसिकी मर्ज करिवार संभावना अछि। ए जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन बा घूर्णिबलय सृष्टि होइछि जार प्रभाव रे लघुचापटी अधिक शक्तिशाली हबो बा अधिक घनीभूत हबो उत्तर उत्तर पश्चिम दिग दे गति करिवो ता माने आम ओडिशा आंध्र उपकूल मुहां हबो। ता छड़ा आउ एक मध्य बड़ अपडेट आसुछि सेम से साउथ चाइना सी रो सृष्टि होइथिबा साइक्लोन कुंपासु को नहीं कुंपासुर मध्य रामिनेंट आसिकी मिसिबो कारण वियतनाम रे यह अधिक घनीभूत होकर लैंडफॉल करिवो लैंडफॉल कला परे से पुणी एंट्री करिवो भाया आपणकर थाईलैंड देकी आसिकी पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर रे मिसिबो जार फलस्वरूप कौन हम ना कुजिबरा इफेक्ट हम ता माने जापानीज टर्म रे जो कुजिबरा इफेक्ट कह जाए जो गोटे सिस्टम क्रिएट होइतिबो आउ एक पछकु जति 1500 किलोमीटर रेडिएशन मध्य आसे पूर्व कहितली गोटे सिस्टम आ गोटे सिस्टम को दुर्बल करइबो यार माने कि ए जो घनीभूत होउची लघुचापटी उत्तर अंडमान सागर रे एहा धीरे धीरे अधिक शक्तिशाली हम लायन रक अवशिष्टांश मिसिबा प्रभाव रे किंतु पूर्व जो आकलन करा जाउतला जीएफएस मॉडल तरफ हो किंबा यूरोपियन पाणीपाग विज्ञान केन्द्र ईसीएमडब्ल्यूएफ तरफ हो कि यह एक बात्यार कन्वर्ट हो साइक्लोन कन्वर्ट हो किछि वेदर फोरकास्ट मॉडल मध्य आकलन करुले कि यह एक भेरी सिवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म बा एक अति भीषण सामुद्रिक झड़ परिणत होबार संभावना थिला किंतु यह दुर्बल हो एइथिपाई कि सेम से कुजिबरा इफेक्ट पड़ो तार कुंपासुर रामिनेंट्स आसिकी बा अवशिष्टांश आसिकी मिसिबो पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर आउ एमानकु दुर्बल करिवो जार फलस्वरूप आउ बात्यार संभावना जमारू नाही आम ओडिशा उपरे किंबा उत्तर अंडमान सागर रे किंतु यह अधिक घनीभूत होगी डिप्रेशन डीप डिप्रेशन को जाई पारे ता माने अवपात गभीर अवपात को मध्य जाई पारे जहा कि वर्तमान ग्लोबल फोरकास्ट सिस्टम जीएफएस कहूची windy.com मध्य कहूची ता सहित किछि यूरोपियन वेदर फोरकास्ट सिस्टम मध्य कहूची किंतु आईएमडी ऑलरेडी सूचना दे सारिछि कि यह एक वेलमार्क लो प्रेशर रे परिणत हबो बा स्पष्ट दृश्य लघुचाप रे परिणत होई कि लैंडफॉल करिवो कोठी ना हमर दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र प्रदेश कौन एक स्थान में स्पेशली आमर गोपालपुर पाखर नहीं कि आपंकर श्रीकाकुलम मध्य यह लैंडफॉल कर संभावना अच्छी किंतु जदि अधिक घनीभूत हुए जीएफएस बर्तमान टार्गेट करुच्ची ओडिशा को तामाने ब्रह्मपुर रु पुरी मध्य यह एक डीप डिप्रेशन बा गभीर अवपात रूप में लैंडफॉल कर जदि डीप डिप्रेशन लैंडफॉल कला ताहले आपनको पूर्व जमी कही सारी कि बात्यार जस्ट पूर्व रूप होची गभीर अवपात माने डीप डिप्रेशन बात्या टाइप से इफेक्ट पकेबो तामाने हेवी टू भेरी हेवी रेनफॉल मझिरे मझिरे एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल बा अत्यंत प्रबल वर्षा ढालिबो आउ पवन बेग मध्य पाखापाखि 80-90 किलोमीटर गस्टिंग विंड बा जलका पवन पाखापाखि 100 किलोमीटर पर्यंत जाइपरे जार फलस्वरूप किसी ना किसी डैमेज क्रिएट करें आम ओडिशा रे उपकूलवर्ती जिला मानकरे किंतु आईएमडी रो कथा हमको मानिया हम कि आईएमडी जहाँ कहूँ वेलमार्क लो प्रेशर परिणत हम जार प्रभाव में सारा ओडिशा रे स्पेशली कोस्टल डिस्ट्रिक्ट मानकरे सबुठारु अधिक वर्षार परिमाण रहिबो पवन बेग 50-60 किलोमीटर समुद्र उपकूलवर्ती जिला मानकरे देखा मिलिबो जहाँ भी हो आसंता किछि घंटा मध्य जेतेबेले लघुचाप क्षेत्रटी सृष्टि हेबो प्रकृति रे तार क्लियर विजुअल आसीजिवो केते घनीभूत हबो तार दिग कोन रहिबो कोआड को जाय लैंडफॉल करिवो जहाँ भी किसी अपडेट आसिबो सांगे सांगे अपलोड करदेबे आपन पाखे पहुँच जिवो सेतिपई निहाती चैनल सहित जड़ित रुहतु वीडियो भल लागिले समस्त पाखक शेयर करंतु समस्त को निश्चित सचेतन करबा सहित वीडियो को छोटिया लाइक देबा पई भूलिबेनी। जय जगन्नाथ वंदे मातरम।